Hello students, welcome to Khandelwal Maths Academy. I am your host Vishwesh Khandelwal. In today's video, we will be continuing with part 2 of practice set 2.3 of lesson 2 sequence and series of M2 of standard 11. Now see, मैंने पहले भी आपको बता दिया है कि the problems in this practice set 2.3 are based on sum of n terms of a GP which is given by ये चार formulas, sorry, पांच formulas है total. ये मैं पिछले वीडियो में आपको अच्छे से explain कर भी चुका हूँ, okay? Now see, continuing with the sum number 72. For a GP, A is equal to 6, यानी value of the first term is 6. Common ratio R is 2. Find S10. अब देखो, for a GP, A is 6, R is 2, मतलब greater than 1 है. तो Sn का कौन सा formula use करोगे आप? First वाला. Sn is equal to A into R is 2 n minus 1 upon R minus 1. हमें S10 find करना है. So A is 6, R है 2. Raised to 10 minus 1 upon R is 2 minus 1. So this is 6 into, sorry, 2 raised to 10 is 1024 minus 1. 2 minus 1 is 1. So here 6 into 1023 over here. Dekho, 6 3s are 18. 1 carry. 6 2s are 12 plus 4 1. 13. 1 carry. 6 0s are 0 aur wo jo carried 1 tha wo add karo. Aur 6 1s are 6. So jo aapka S10 hai, वो आया 6138, ओके? Now see the 73rd sum. Given part is for a GP R is 2, यानी common ratio is 2 और S10 is 1023. अब find करना है यानी value of the first term, ओके? So देखो for a GP S10 is 1023 और R आपका 2 है, which is greater than 1. तो Sn का कौन सा formula use करोगे आप? First वाला. Into R raised to n minus 1 upon R minus 1. N के जगह 10, A का वैल्यू पता नहीं है. R है 2, raised to n is 10 minus 1 upon 2 minus 1. अब ये S10 क्या है? 1023 is equal to A into 2 raised to 10 is 1024 minus 1 upon 2 1s are 2. So this is 1023 is equal to A into 1024 minus 1 is 1023. और ये जो 1023 multiplication में है, right side में A के साथ वो left में आएगा, तो divide हो जाएगा. And 1023 upon 1023 is 1. So A is 1, यानि value of the first term is 1, okay? Sum number 74 देखो, the given part is, for a GP, A is equal to 3, यानि value of first term is 3. Common ratio R is 2 and Sn, sum of n terms is 765. Find करना है value of n. अब देखो, for a GP, A is 3, R is 2, यानि greater than 1, Sn is 765. अब देखो, R is greater than 1, तो हम कौन सा formula use करेंगे? Sn is A into R raised to n minus 1 upon R minus 1. Sn दिया है हमें 765. A is 3. R is 2 raised to n minus 1 upon R क्या है? 2 minus 1. So this is 765 is equal to 3 into 2 raised to n minus 1 upon 2 minus 1 is 1. So, ये हो जाएगा 765 is equal to 3 into 2 raised to n minus 1. ये जो 3 multiplication में है right side में, left में आएगा तो divide होगा. 3 2's are 6. 1 बचेगा, 16 हो गया. 3 5's are 15. 1 बचेगा, फिर से 3 5's are 15. और ये minus 1 है right side में, ये left में आएगा तो plus 1 हो जाएगा. Okay? Is equal to 2 raised to n. इसका मतलब 2 raised to n is 256. अब यहां पर लेफ्ट साइड में तो 2 रेस्ट टू n, राइट साइड में 256 है. अब हमें ये देखना है कि 256 2 का कौन सा पावर आता है. अब देखो, 2 रेस्ट टू 4 क्या होता है? 16. एंड 16 into 16 is 256. मतलब ये 2 रेस्ट टू 4 into 2 रेस्ट टू 4 is 256. मतलब 2 रेस्ट टू 8 is 256. तो ये जो 256 है, इसके जगह हम लिखेंगे 2 रेस्ट टू 8. Therefore, 2 raised to n is 2 raised to 8. Iska matlab n is equal to 8. Okay, this is the required answer. 75th question dekho.
हाउ मेनी टर्म्स ऑफ द जीपी गिवन बाय फर्स्ट टर्म है जीपी का 2, सेकंड टर्म 2 स्क्वायर, थर्ड टर्म 2 का क्यूब, फोर्थ टर्म 2 रेज टू 4 एंड सो ऑन आर नीडेड टू गिव द सम 2046. अब देखो यहां पर द गिवन जीपी इज 2 स्क्वायर, 2 क्यूब, 2 रेज टू 4 एंड सो ऑन. Here the first term A is 2, our common ratio is T2 upon T1, and 2 square upon 2, 4 by 2 which is 2. So common ratio R है आपका 2. और यहाँ पर क्या बोला है? How many terms of the GP are needed to give the sum 2046? यानी SN 2046 है, and how many terms are needed? मतलब हमें N का value find करना है. Okay? मतलब कितने टर्म्स का एडिशन 2046 होगा. ओके सो नाउ सी हियर आर इज 2 व्हिच इज ग्रेटर देन 1. सो एसएन का फर्स्ट फॉर्मूला यूज करेंगे. एसएन इज ए इनटू आर इज टू एन माइनस 1 अपॉन आर माइनस 1. ओके सो 2046 इज इक्वल टू ए इज 2 आर इज 2 ए इज टू एन माइनस 1 अपॉन 2 माइनस 1. So this is 2046 is equal to 2 into 2 raised to n minus 1 upon 2 1 is 2 and any number upon 1 is the same number. So 2046 is equal to 2 into 2 raised to n minus 1. अब ये जो 2 multiplication में है right side में left में आएगा तो divide होगा is equal to 2 raised to n minus 1. 2 1s are 1, 2 0s are 0, 2 2s are 4, 2 3s are 6 और ये जो minus 1 था right side में left में आएगा तो plus 1 होगा. So 2 raised to n is 1024 और 2 का कौन सा पावर 1024 आता है तो 2 raised to 10 रहता है. इसका मतलब n is equal to 10. So final answer आपको लिखना है 10 terms of the GP two square, 2 cube, 2 raised to 4 and so on are required या are needed to get the sum 2046. Okay? 76th sum देखो. For GP S3 यानि sum of first 3 terms is 16 and S6 is 144 यानि sum of first 6 terms is 144 to find value of the first term and common ratio. अब देखो for a GP of formula कौन सा use करना ये दुविधा हो जाती है बहुत बड़ी बराबर है जब R हमें स्पष्ट नहीं है यहाँ पर. अब देखो जब R clear ना हो तो first formula ही use करो. Okay? Which is SN is equal to A into R raised to N minus 1 upon R minus 1. अब हमें S3 यानी सम ऑफ फर्स्ट थ्री टर्म्स का वैल्यू दिया है. S3 क्या आएगा? A into R raised to 3 minus 1 upon R minus 1. मतलब ये A into R raised to 3 minus 1 upon R minus 1 is 16. इसे 1 नाम दे दो. उसके बाद S6 N के जगह 6. So ये N के जगह 6. इसका मतलब a इंटू आर रेस टू 6 माइनस 1 अपॉन आर माइनस 1 इज S6 इज 144. इसे 2 नाम दे दो. यहां पर हम इन्हें डिवाइड करेंगे. ओके डिवाइड 2 बाय 1. दो इक्वेशंस आ गए हैं उन्हें डिवाइड करेंगे. इसका मतलब a इंटू आर रेस टू 6 माइनस 1 अपॉन आर माइनस 1 अपॉन a इंटू आर रेस टू 3 माइनस 1 अपॉन आर माइनस 1 इज 144 अपॉन 16. ये आर माइनस 1 आर माइनस 1 कैंसिल, दोनों के डिनोमिनेटर्स कैंसिल, a कैंसिल. सो क्या बच जाएगा? आर रेस टू 6 जो है ना, हम इसे आर रेस टू 6 माइनस 1 को 1 रेस टू 6 लिखेंगे अपॉन आर क्यूब माइनस 1. ऐसा क्यों किया नेक्स्ट स्टेप में बताता हूं आपको. 16 9 जा 144 होता है. ओके अब ये देखो आर रेस टू 6 है ना, इसे आर क्यूब का स्क्वायर लिखेंगे.
और अब देखो आप, ये ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर फॉर्म में हो गया, तो ए माइनस बी इंटू ए प्लस बी होगा, दिस इज ए माइनस बी इंटू ए प्लस बी, कैंसल आउट हो जाएगा, बचेगा आर क्यूब प्लस वन इज नाइन, और ये प्लस वन है लेफ्ट साइड में, राइट में जाएगा तो माइनस वन हो जाएगा, सो आर क्यूब इज एट, आर इज क्यूब हटेगा लेफ्ट साइड से राइट में जाएगा तो क्यूब रूट होगा, मतलब आर इज टू, जो हमारा कॉमन रेशियो है ना वो टू आ गया। अब हमें ए का वैल्यू फाइंड करना है, तो हम क्या करेंगे, पुट आर इज इक्वल टू टू इन वन, ओके सो दिस इज ए, आर की जगह हम टू पुट कर रहे हैं, टू क्यूब माइनस वन अपॉन टू माइनस वन, दिस इज ए इंटू टू का क्यूब है एट, ओके माइनस वन, टू माइनस वन इज वन, सो ए इंटू सेवन इज सिक्सटीन, मतलब ए इज सिक्सटीन बाय सेवन, तो ये है हमारा वैल्यू ऑफ द फर्स्ट टर्म, ओके वैल्यू ऑफ द फर्स्ट टर्म इज 16 बाय सेवन, और आपका जो कॉमन रेशियो है आर, इट इज टू, ओके।